क्या आप जानते हैं कि हमें डकार क्यों आते हैं? इसकी क्या वजह है? दरअसल जब हम खाना खाने के दौरान बातें करते हैं या हम ऐसे ड्रिंक्स लेते हैं जिनमें गैसेस होती हैं, लाइक कार्बोनेटेड ड्रिंक्स वगैरह, या ऐसी फूड जो हमारे स्टमक में जाके गैस क्रिएट करती है, सो उस गैस को बाहर निकलना होता है। सो वो हमारे डकार के ज़रिए हमारे जीआई ट्रैक से बाहर आती है और हम इस चीज़ को डकार का नाम देते हैं, बेल्चिंग का नाम देते हैं। ठीक है।